It's a ski resort like no other. Planted in Kashmir, the fault line between two nuclear rivals, India and Pakistan. We need peace. We don't want to fight. We don't want to get like trouble with any country. We just want to take snowboards on shoulder, just walk on the mountain, ride there, feel free. And Kashmiri women are among those feeling the freedom of the mountains. Skiing, agar nahi mujhe mili hoti, main bhi kahin baith ke, ghar pe baith ke, matlab ghar se nikalti hi nahi kabhi. Keeping these Himalayan slopes safe is a team of local patrollers, trained to operate at high altitude. Aaj hum inshallah upar avalanche mitigation ke liye ja rahe hain, to humne explosives leke rakhe. Ye explosives hai, aap dekh sakte hain. 101 East meets the Kashmiri men and women who are transforming the slopes of Gulmarg from a conflict zone into the ultimate ski destination. It's a bright sunny morning in Gulmarg, and that means there's only one thing to do: hit the slopes. Today, we're going up with one of the legends of these mountains, Raja Wasim Khan, known to his many friends as Dada. When I came here first time, I was very fatty here. The person took me to the second phase. This slope, this is not the same. The second phase. When I came from there, I fell 500 times. Gulmarg is one of the highest ski resorts in the world, with views of spectacular mountain peaks like Nanga Parbat in neighboring Pakistan. It's challenging, beautiful terrain, but Dada knows it better than almost anyone else. Oh, this is not mountain. This is for like our family. If we don't use the things like snowboard or ski, to koi fayda nahi hai is mountain ka. Give us a radio. We are ready to drop. You guys can drop up. Okay, copy, over. Drop. सॉफ्ट स्नो में आप जब जाते हो आप एक बादशाह की तरह जाते हो दिमाग में ये नहीं होता है कि मुझे काम है या और कुछ करना है तब सिर्फ यही होता है बस जीते जाओ दादा ग्रू अप ऑन दीज स्लोप्स ओनली अ फ्यू माइल्स फ्रॉम द लाइन ऑफ कंट्रोल दैट डिवाइड्स बिटर राइवल्स इंडिया एंड पाकिस्तान द नेशंस हैव फॉट थ्री मेजर वॉर्स ओवर कश्मीर and separatists have long waged an armed rebellion against Indian-administered rule. Today, it remains one of the most militarized zones in the world. Despite Gulmarg's unique location, its spectacular backcountry ski routes are transforming it from a sleepy village to a global ski destination. Today, Dada is a sought-after snowboarding instructor here. और सबसे पहले इसको इसकी एज फंसानी है तो स्नोबोर्ड कहीं जाएगा नहीं ठीक है चलो करते स्टार्ट ले ले लो चलो उतनी तो उतने सर पे बाल नहीं होंगे जितनों को सिखाया होगा For decades, Gulmarg drew people from across the world who couldn't get enough of its fabled fresh powder trails. But the pandemic was a turning point. With India's borders closed, the resort found a new clientele, domestic tourists. No. ये खुद सीखना है ना? पहाड़ पे तो ये साथ नहीं होगा आपके. Take your heels up. Heels उठानी है ऐसे, toes पे. हाँ, good, good. Press straight up, straight. Shift मत, इसको वापस लेके आओ ना हाँ. This season. The resort has attracted record numbers, with nearly 200,000 visitors, and its young Kashmiris who are embracing this tourism boom. In 2019, se pehle foreigners hi foreigners, snowboarding pata nahi thi kya thi, foreigners leke aaye, hum log ne sikha, skiing foreigners leke aaye, lekin jab se yahan ke locals ne skiing snowboarding start ki, adventure shops khole, adventure clubs khole, ab aap dekhoge.
हर जगह पे आपको कश्मीरीज मिलेंगे जो लीड कर रहे हैं, जो अब कश्मीर को संभाल रहे हैं, गुलमर्ग को संभाल रहे हैं। बंदों को सिखाओगे उतने बंदे आगे हो जाएंगे। अगर मैं इस टाइम 10 बंदों को सिखाऊंगा, वो 10 बंदे आगे करीबन 20 बंदों को और सिखाएंगे, तभी ये ट्रेडिशन चलता रहेगा, तभी इसमें मजा है। एंड एज मोर कश्मीरीज मास्टर द स्लोप्स, दे आर आल्सो जॉइनिंग इन विंटर स्पोर्ट्स कॉम्पिटिशंस। द फर्स्ट जनरेशन ऑफ प्रोफेशनल स्कीयर्स इज बिजी ट्रेनिंग द चैंपियंस ऑफ टुमारो। एक्चुअली ऑलरेडी मैं नेशनल चैंपियन रहा हूँ, तो अभी चाहता हूँ कि बांजे को भी अभी नेशनल में पार्टिसिपेट करवाऊँ आगे। और हमें अच्छा लगता है कि नए जो नई जनरेशन यहाँ पे आ जाए और वो भी सीखे कुछ ऐसे ऐसे, और उनको भी लगे कि सीखी अभी कितनी आगे चली गई है। 24-year-old Sabia Nabi, who lives in a nearby village, is one of Kashmir's most promising skiers. ये सारे मेरे मेडल्स हैं। बोला जब मैंने 3 कोर्सेज किए थे, वो मैंने शायद पापा की खुशी के लिए किए थे, बट उसके बाद जब मैंने पहला इवेंट खेला तो उसमें सिल्वर मिला, एंड देन उसके बाद ही 2013 में पहला नेशनल हुआ, तो मैंने पहला नेशनल खेला, उसमें जब डबल गोल्ड मेडल आया तो उसने उस चीज़ ने मुझे बहुत एनकरेज किया और बहुत बूस्ट अप किया, तो उस वजह से मैंने कभी फिर पीछे मुड़ के नहीं देखा। But the journey hasn't been easy for Sabia. As one of the few female athletes in Kashmir, she faces many battles. ये male dominated sport है और गुलमर्ग भी male dominated है। गुलमर्ग में जितनी भी आज तक लड़कियाँ आई हैं, उनको टिकने नहीं दिया है seriously, क्योंकि society भी मतलब बातें होती हैं कि लोग यही कहते हैं कि पता नहीं कैसे घर से निकली हैं, कैसे घर वाले इनको इजाज़त देते हैं इस चीज़ को आगे बढ़ने में, कैसे सपोर्ट करते हैं घर वाले। मैंने बहुत टाइम सोचा कि मैं गिव अप ही कर दूँगी इस स्पोर्ट में, क्योंकि बहुत ज़्यादा हर्डल्स आई, तो लेकिन मेरी फैमिली थी जिन्होंने मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया, और ये चीज़ मेरे दिमाग से निकल गया है अब कि मैं कभी इस चीज़ को अब छोड़ूंगी। For Sabia, learning to ski has given her independence and freedom. Skiing जब मैं करती हूँ तब भी कोई साथ नहीं होता है, तब भी लगता है like मैं हूँ और कोई है ही नहीं। मतलब ये चीज़ अगर नहीं मुझे मिली होती, स्कीइंग अगर नहीं मुझे मिली होती, मैं भी कहीं बैठ के घर पे बैठ के मतलब घर से निकलती ही नहीं कभी, और मुझे भी कोई शायद जानता ही नहीं होता आज। गुलमर्ग में लुक इडिलिक, बट कीपिंग दीज स्लोप्स सेफ फॉर स्कीयर्स इज सीरियस वर्क। Members of the Gulmarg Ski Patrol start their day early, assessing the mountain for potential risks. Time was 9:50 when we go for DF. Avalanche running into past. इसमें हमारा जिस लाभ जानते हैं avalanche का होता है। कल हमारी हापत खोट बावल में एक avalanche आई है human triggered. हमारा जो कि inner हमारे यहाँ 15 members हैं, तो हमें क्या-क्या करना है, किसको क्या job दिया जाएगा? क्योंकि अभी बहुत सारे मोर देन 200 स्कीयर्स आएंगे, तो इसलिए इस माउंटेन पे हमें रहना है, हर एक चीज़ पे नज़र रखना है, कहीं एक्सीडेंट ना हो जाए, कोई एवलांच ना हो जाए। ट्रिगरिंग एवलांचेस विद एक्सप्लोसिव्स इज वन वे टू कीप द स्लोप सेफ, बट गिवन कश्मीर्स लॉन्ग हिस्ट्री ऑफ कॉन्फ्लिक्ट, अक्वायरिंग एम्यूनिशन हियर इज नो सिंपल टास्क। इट टुक द स्की पेट्रोल मेनी इयर्स टू कन्विंस अथॉरिटीज टू सप्लाई देम विद एक्सप्लोसिव्स। द मैन एंट्रस्टेड विद डिप्लॉयिंग देम इज मेराजुद्दीन दार। आज हम इंशाल्लाह ऊपर एवलांच मिटिगेशन के लिए जा रहे हैं, तो हमने एक्सप्लोज लेके रखे, ये एक्सप्लोज है आप देख सकते हैं। ओके, तो ये एक्सप्लोज लेके हम ऊपर जाएंगे, देख लेंगे कहाँ पे कोई एवलांच क्रिएट हुआ है, तो उसको डिस्ट्रॉय करके फिर इन बाउंस को सारे जो ट्रेनर्स हैं उनको सेफ करके, तो गेस्टों के लिए हम ये ओपन कर। द टीम हेड ऑफ टू वन ऑफ द हाईएस्ट पॉइंट्स ऑन द माउंटेन। हमारे सारे बंदे तो इस एवलांच में आ चुके हैं। दिस वाज गेन अस अशरफ द बॉय। एवलांच, एवलांच,
ये हम दो बंदे यहाँ पे, ठीक है ना? उस वक्त हम सब कुछ भूल जाए, उस वक्त खुदा भी याद नहीं रहता है, कलिमा भी याद नहीं रहता है, जब D4 या D5 एवलांच होने का खतरा होता है, क्योंकि वो पूरा पहाड़ ही आ रहा है, उस पहाड़ के साथ बर्फ, यू नो, जो पत्थर भी आ रहे हैं, बड़े बड़े पत्थर भी आ रहे हैं, तो बहुत ही मुश्किल है, बहुत। हम नहीं चाहते हैं कि यहाँ पर कभी D4 या D5 आ जाए। We are at the top of Mount Afarvat, more than 4,000 meters above sea level. The team has identified a potential weak layer in this area. बहुत ही डेंजरस काम, खतरनाक काम है, हमारे लिए भी बहुत बहुत ज़्यादा रिस्क होती है ये तो, लेकिन हम ये रिस्क मैनेज कैसे करते हैं, हमने सीखा है कैसे, कहाँ से हम ये एक्सप्लोजिव थ्रो करेंगे, कहाँ पे जाते, और ये गारंटी नहीं है कि हम एक्सप्लोजिव थ्रो करके बच जाएंगे, हम भी जा सकते हैं। Fortunately, the explosion did not trigger a massive avalanche. The ski patrol has now confirmed that the snow in this area is stable and safe. So, abhi humne wo announcement kiya hai ki ab hum ye guest room ke liye open karte hain, koi khatra nahi hai, koi dangerous nahi hai avalanche ka, to baki hum din bhar yahan hi patrolling karte rahenge. Favorite destination for skiers and snowboarders in Gulmarg is Raja Hut, a small iconic lodge operated by Dada and his family since 1985. Dada's father, Parvez Abdul Khan, looms large over Gulmarg. When he opened the lodge, he was among the first to recognize the area's potential, despite the violent armed rebellion that was growing in Kashmir at the time. जो पापा का टाइम था वो थोड़ा टफ था, हम लोगों का टाइम है टफ नहीं है लेकिन थोड़ा डिफिकल्ट है, बाकी कश्मीर का हर किसी को पता ही है कश्मीर में क्या होता है, कभी कश्मीर 9 महीने भी बंद रह सकती है, 1 महीने भी, 1 साल भी, इंटरनेट नहीं है, फोन नहीं चल रहे हैं, तो उसके हिसाब से बोल रहा हूँ। दादा होप्स दैट कश्मीर इज चेंजिंग। वी नीड पीस, वी डोंट वांट फाइट, इफ द न्यू जनरेशन वांट बी लाइक गुड विद एवरीथिंग, नॉट विद पॉलिटिशियन, नॉट विद like fighting with other soldiers, so we have to follow the things. Take your ski on shoulder, not the guns. The thing I learned from my dad. Today, Dada is visiting his father, who lives a short drive away. ये हमारे परिंदे हैं इधर। किसी का नाम चिड़िया है, किसी का नाम बुलबुल है, किसी का नाम कबूतर है। अगर हम इनको कभी चावल नहीं डालेंगे ना, तो ये अंदर आकर खिड़कियों को ऐसे ऐसे करते हैं ताकि हमको चावल डाल दो। Parvez suffers from poor health and can't travel to Gulmarg as often as he'd like. But Dada still relies on his help in running their business. In his youth, Dada's father was part of Kashmir's armed struggle for independence. His younger brother was killed in the fighting and Parvez was arrested and imprisoned. वो मेरे घर में आए, मुझे रात के टाइम पर उठाया, बहुत टॉर्चर किया, हमारे साथ आओ वो करो, तो उसी हिसाब से फिर हम भी उसमें मुलवस हो गए। अगर हम मुलवस नहीं होते थे उसमें, तो वो मेरा पूरा खानदान को मारते थे। उन्हीं सालों में इतना मतलब मिल्टन ने प्रेशर डाला हमारे घर के ऊपर, तो हमने जब सोचा कि ये मसला, ये लोग मुझे भी मार देंगे, हमने यहाँ से पड़ाव किया तो हम गुलमर्ग भाग गए। गुलमर्ग एक सेफ जगह था, तो इसलिए, इसके वजह से मैं गुलमर्ग में
मतलब रह गया। मेरे कुछ बच्चों ने गुलमर्ग में ही जन्म लिया कि अगर मैं मतलब बच्चों को कंट्रोल नहीं करता था, हो सकता ये भी गया होगा किसी आग में। Just a couple of streets away, Sabia is preparing for another training trip up to Gulmarg. But she still has to check in with her father. Assalamu alaikum. Walaikum salam. Kya hal chal? Theek. Theek pur asal pur shor theek. Shukr. Ye main us bas Gulmarg khasun. Warikar asal theek. मेरा भरपूर सपोर्ट है हमेशा आपको हर जगह जाने का इस फील्ड में। आप इंशाल्लाह ओलंपिक तक जाओगे, मेरा दुआ है आपके साथ साथ इंशाल्लाह। वक्त मेरा दुआ है इंशाल्लाह इंशाल्लाह। अभी बाकी चलो चलो गुड ट्रिप बाय। लेकिन ये हमेशा होता है, नॉर्मली ना पापा मुझे फोन करते मैं ऐसी रोती हूँ, ये आज ही नहीं है। इसको मैंने छोटी उम्र में, बहुत छोटी उम्र में बिल्कुल किड, और इसको मैंने गुलमर्ग लिया और वहां स्की करने के लिए डाला। दरअसल वजह मेरा शौक बहुत था, मैं उसको बहुत ऊंची पहाड़ों पर देखना चाहता। अभी तो ये मैं समझता हूँ अब ये स्टार्टिंग है, ये पहली लड़की होगी जब इंशाल्लाह कश्मीर से जब ओलंपिक तक जाएगी। This is the family जिसने जीरो से स्टार्ट किया है। हम पहले क्या थे, पापा ने कितनी मेहनत की और उसके बाद भाइयों ने कितनी मेहनत की। अगर हर एक फादर अपनी बेटियों को ऐसी सपोर्ट करेंगे तो मुझे लगता है कि लड़कियां क्या कुछ नहीं कर सकती। Back on the mountain, the ski patrol is still monitoring the slopes. Myself and Double Hodge, we are right at the bottom of shot 6. Army Ridge. Visibility is still good to the top of the chairlift, but we will go and investigate this injury. With rescues, time is of the essence, especially for skiers who have veered off the main track. I don't think so. Oh, really? I can't take weight on this knee. Oh, really? Okay. That might be an indication you've torn a ligament in your knee. It's a serious injury, and the team will need backup. Of the gully, and then just come straight down the fall line in the middle of the gully. अभी हमने इसी को एसेस कर लिया, और हमारे जो बाकी मेंबर्स की पेट्रोल मेंबर्स हैं, वो आ रहे हैं कैस्केड लेके। हम इसको अब कैस्केड में पैक करके नीचे जीवन तक ले जाएंगे, वहाँ से एम्बुलेंस में हॉस्पिटल जाएंगे। सलाम। अभी पुअर विजिबिलिटी है ना, इसलिए हम उनको बुला रहे हैं कि आपको कहाँ पे पहुँचना है, तो लोकेशन ढूंढना तो बहुत मुश्किल है। हाँ, पहुँच गए। In the past, the ski patrol's rescue efforts were hampered by a lack of proper training and equipment. But multiple casualties on the mountain have convinced the government here to invest in both gear and training for their staff. Ek minute, Bilal.
थोड़ा सा ये आप उठा लो, यहाँ पे रखो। तो हम क्या करेंगे, हम ये आपको ये बॉक्स जो है यहाँ तक लगा देंगे, तो इससे कोई मजीद डैमेज नहीं हो जाएगा। ठीक है, कोई बात नहीं। था और बहुत सारी इंजरीज हो गई और हमें उस वक्त बहुत मुश्किल होता था कि वहाँ बैक कंट्री में रेस्क्यू करना, क्योंकि स्लेज को लेके बैक कंट्री में जाना, वो कोई ट्रैक नहीं होता था, हेलीकॉप्टर नहीं होता था, कोई एम्बुलेंस का इंतज़ाम नहीं था। तो हम, मुझे याद है कि हम 6-6 घंटे तक एक एक रेस्क्यू हम करते थे 6-6 घंटे तक। Rescuing at high altitude still has its challenges, but the ski patrol has reduced the time required for each rescue to around 30 minutes. To fir bhi tha ki jeevan isme ambulance tayar, cabin number 33 with witness. Jaise Islam mein hai, hamare Quran mein hai, khidmat se khuda milta hai aur hum bhi wahi chahte hain. Agar hame khuda mil jaye to hame sab kuch mil gaya. Theek hai, to jaise bolte hain ki हाइज करने से जन्नत मिलता है, लेकिन हम ये समझते हैं कि जब हम लोगों की खिदमत करें तो हमें खुदा मिल जाए, क्योंकि जन्नत भी उसी का है ना। तो दैट्स व्हाई वी आर डूइंग दिस काइंड ऑफ जॉब एंड वी आर हैप्पी। स्कीइंग दीज माउंटेन्स कैन बी एक्सिलरेटिंग, बट फॉर सबिया द पास्ट 2 years हैव बीन टफ ऑन हर ओलंपिक ड्रीम्स। द पेंडेमिक मेंट दैट मोस्ट कॉम्पिटिशंस वर कैंसल्ड एंड ट्रेनिंग हैज बीन अ लोनली परसूट। हाल ये है कि ना कोचिंग है, ना ट्रेनिंग है, कुछ भी नहीं है। जो भी एथलीट है, जो भी स्कीयर है, वो खुद अपनी टेक्निक्स इम्प्रूव कर रहा है, वो खुद ट्रेनिंग कर रहा है खुद। हो ये चीज़ भी है, सोलो स्कीयर होने का ये एक डिसएडवांटेज है कि मुझे दूसरा कोई साथ होता नहीं है जो मुझे बोल पाएगी आप कहाँ ये इम्प्रूव कर रहे हैं, कहाँ नहीं कर रहे हैं। तो ये चीज़ भी प्रॉब्लम आती है मुझे वहाँ। Today, she's on her way to meet a young Kashmiri icon who she hopes can give her some advice. मेहनत करूंगी तो इंशाल्लाह ऐसे ही एक दिन मेरा भी बैनर लगेगा। 32-year-old Arif Khan was the first Kashmiri in 3 decades to qualify for the Winter Olympics. He represented India in the Beijing Games in 2022. It's kind of an inspiring moment for me, even for all of them, that seeing their guy from their community going to be representing them at the world's highest level of sport, which is a good thing. Amazing! He's amazing. पहले फॉरेनर्स आते थे यहाँ पर तो हम उनको देखकर लगता था कि हम ऐसी स्कीइंग पता नहीं शायद ही कभी कर सकते हैं, लेकिन अब आरिफ सर को देखकर लाइक इन्होंने जैसे मेहनत की उनको देखकर लाइक उन्होंने अपना गोल अचीव किया, हम अब इनको फॉलो करके अब बहुत सारे ये एक इंस्पिरेशन बने हैं बहुत सारे एथलीट्स के लिए। सो सब इनको फॉलो करके अब अपना गोल इंशाल्लाह ज़रूर हासिल करेंगे। कैसा हो रहा है? सो चल रहे हैं लेकिन प्रॉपर ट्रेनिंग नहीं मिल रही है, लाइक नेशनल के लिए जाना है तो यू हैव टू हैव योर शोल्डर्स डाउन द स्लोप, तभी आप मूवमेंट्स राइट लेफ्ट कर पाओगे, तभी आप प्रेशर डेवलप करोगे आउटर स्कीज पे। कि अदरवाइज अगर आप हाथ घुमाते हो, शोल्डर्स घुमाते हो कहीं और, आपके आउटर स्की का प्रेशर, यू विल लूज इट। फॉर सबिया, आरिफ इज बोथ अ रोल मॉडल एंड समवन शी होप्स विल बिकम अ मेंटर, not just for her but for Gulmarg's future. It's very important, it's our home game. You can see around the mountains and all around the valley, barf bhi hamesha time pe, slopes hai, basic facilities hai, aur we should take it as a home game. Aapki economy is pe chalte hai to isko leke hum aur bhi aur develop kar sakte hai in a sports manner ki we can be medal contenders around the world. To see this resort thriving, its slopes filled with skiers from neighboring valleys, is already the realization of a dream. With Sabia, Mehraj, Dada and countless others as custodians of its destiny, Gulmarg's future could be as spectacular as its views.